आज दसवा पारा तिलावत किया गया और ग्यारहवें पारे के दो रुक मज़ी तिलावत किए गए दसवें पारे के पहले रुकू में अल्लाह पाक ने गनीमत का और खुम्स का ज़िक्र किया है गनीमत कहते हैं मुसलमान शरी जबों के तहत काफरों के साथ किताल करें और फिर काफिर जो माल छोड़ दें और मुसलमानों के हाथ लग जाए उससे गनीमत कहते हैं इस्लाम से पहले जितने भी अध्यान गुज़रे हैं उनमें जिहाद तो था लेकिन उनमें गनाइम लोगों के लिए हलाल न थी बल्कि उसकी तरतीब ये होती थी कि जिहाद करने के बाद ऐसा जितना भी माल मुसलमानों के हाथ लगता उसे जमा कर दिया जाता फिर आसमानों से एक आग आती और आकर वो इस माल को जलाकर राख कर देती तो अब इसका मतलब ये होता कि ये जिहाद अल्लाह के यहाँ मकबूल हो गया लेकिन रसूलुल्लाह रसूल अलैहि वसल्लम के लिए और आपकी उम्मत के लिए अल्लाह पाक ने माल गनीमत को न सिर्फ़ हलाल कहा बल्कि अतियब माल कहा बहुत ज़्यादा पाकिजा तयब याद रखें कि पूरी की पूरी रूए ज़मीन और इसके जितने भी वसाइल हैं ये अल्लाह के हैं अल्लाह इसके मालिक हैं अल्लाह पाक ने इंसानों को इसके इस्तेमाल की इजाज़त दी है काफिर जब अल्लाह ताला के हुक्मों को पामाल करता है और दीन की दीन से बगावत करता है तो फिर अल्लाह ताला के दिए हुए वसायल माल और ज़मीन इस पर फिर उसे हक हासिल नहीं रहता फिर वो बराह रास्त अल्लाह के मिलक में होता है और फिर जिहाद के जरिया से जब मुसलमान जिहाद करते हैं तो फिर जिहाद के जरिए से अल्लाह उस माल का मुसलमानों को मालिक बना देते हैं ये गजवा बदर पहला मौका था कि जिस मौके पर मुसलमानों ने बाकायदा से काफरों के साथ एक लड़ाई हुई ज़ाहिरन कोई ऐसा पलान नहीं था कि मुसलमान काफरों के साथ बाकायदा लड़ने जा रहे हैं बल्कि अबू सुफियान शाम से एक तिजारती काफिला लेकर मक्का की तरफ जा रहा था आप वसल्लम को इत्तिला मिली और इस तजारती काफले में कंपनी में मक्का के हर फर्द का शेयर था और ये उस वक़्त लाखों में तीस लाख कम व तीस लाख से ऊपर की मालियत का था ये पूरा मक्का उनका ये तजारती कंपनी थी सब लोगों का इसमें हिस हिस्सा था और इसके सारे मुनाफ़े इस्लाम के खिलाफ इस्तेमाल होने थे तो आप वसल्लम अल्लाह ताला की इजाज़त से जब आपको इतला मिली कि ये तजारती काफ़िला गुजर रहा है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में मुसलमानों से कहा कि भाई इस तजारती काफ़िले को हमने पकड़ना है इस वक्त जो जैसे है वो फौरन निकले कुछ सयाब कराम ने कहा कि यार अलैहि वसल्लम हमारी सवारी करीब ही मजाफात में देहातों में हैं हमें इतनी इजाज़त मिल जाए कि हम वहाँ से अपनी सवारियाँ ले आएँ और आपके साथ आपने फरमाया नहीं इतना वक्त नहीं चुनाचे ये तीन सौ तेरह चौदह या पंद्रह ये, ये सिपा क़राम तादाद में निकले और जिन में से चंद एक के पास तलवारें थीं अक्सरों के पास डंडे थे और बास के पास डंडे भी नहीं थे और सत्तर ऊंट थे सात घोड़े या दो घोड़े थे इस तरह से और एक एक ऊंट पर तीन तीन सिहबा कराम रजवानल आजमाइन ये सफ़र के लिए और बारी बारी एक दो, दो बैठ जाते फिर एक उतर जाता इस तरह से अल्लाह ताला का करना जब बदर के करीब पहुँचे तो उस वक्त ये ख़बर मिली कि भी अबू सुफियान को इतला हो गई थी और वो नहायत होशियारी और चलाकी के साथ अपना रास्ता बदल के निकल गया और उधर उसने मक्का में ये ख़बर भेज दी कि मदीना से मोहम्मद अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ हमारे इस काफले पर हमला आवर हो रहे हैं आप सब हजरात जो है अपने इस तजारती काफ़िले को बचाने के लिए निकलें चुनाचे मक्का का हर आदमी इसमें शरीक था तो हर घर से एक नौजवान निकला एक हज़ार मुसल्ह आदमी मक्का से लड़ने के लिए मैदान में आ गए और इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 313 के साथ हैं तो इस मौके पर और फिर मुशरकिन ने आकर के जहां पड़ाव डाला वो जगह बिल्कुल पक्की थी प्लेन थी चलने फिरने में कोई मुश्किल नहीं थी और मुसलमानों के हिस्से में जो जगह आई वो रेतला इलाका था चले तो पांव धंसे जमीन में ऐसी रेत ही रेत थी और मुशरकिन ने जिस जगह पर आकर के अपना पड़ाव डाला वो जगह पानी के करीब थी पानी पर भी गोया उनका कब्जा था और मुसलमानों ने जिस जगह पर पड़ाव डाला वो रेतली भी थी और पानी भी करीब नहीं था और फिर उधर वो हजार लोग हैं और मुसल्ला होकर के आए हैं जंग की नीयत से और इधर 313 सौ हैं और वो भी मुसल्ला नहीं हैं और जंग की नीयत से भी नहीं आए अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि इस मौके पर अल्लाह पाक ने ऐसी अपनी कुदरत कामला का करिश्मा ज़ाहिर फरमाया कि मुसलमानों को ये मुशरक़ दूर से देखें तो यूं लगे कि जैसे ये सौ आदमी ही है काना और मुशरक मुसलमानों को देखें तो वो उनको यूं लगे कि ये तो पचास आदमी ही है सिहाबी ालिबन हसत अब्दुल्ला मसूद रजी अल्लाह वो फरमाते हैं कि मैंने एक मुसलमान साथी से कहा कि ये जो मुश्रक खड़े हैं ये कितने होंगे कहा ये नब्बे होंगे ये बहुत ज्यादा तो सौ होंगे और मुशरिक मुसलमानों को देखें, तो उन्हें लगे कि ये पचास साठ लोग हैं अच्छा अल्लाह है, वही आयु नहीं कि हमने मकदार को दोनों तरफ जाने बैन में कम दिखाया ताकि मुशरक वैसे तो के पर रोब था लेकिन जब उन्होंने देखा कि ये तो चंदे के लोग ही है कोई मसला ही नहीं तो वो भी पीछे ना हटे आगे बढ़े लड़ने के लिए और मुसलमानों को मुशरक जो हैं, वो बहुत थोड़े से दिखलाए ताकि मुसलमानों का हौसला भी बुलंद रहे अल्लाह कहते हैं अल्लाह अमरन का न मफूला इसलिए कि जो अल्लाह चाहते थे वो करवाना चाहते थे अल्लाह क्या चाहते थे अल्लाह ये चाहते थे कि मुसलमान जो बेसर सामानी के आलम में हैं मुट्ठी भर हैं नहत्थे हैं कमज़ोर हैं और बाकायदा मुसल्ह लश्कर के साथ मुकाबले के लिए निकले नहीं हैं और उधर जंगजू हैं और मुसल्ह हैं मुकाबले के लिए निकले आए हैं तादाद में वो एक हज़ार हैं ये तीन सौ तेरह हैं अल्लाह चाहते थे कि ये मुकाबला हो और मुकाबला हो फिर इन्हीं मुसलमुठी भर मुसलमानों के हाथों इन काफरों की पिटाई लगवाएं। चुनाचे ऐसा ही हुआ मुकाबला जब हुआ तो मुसलमानों ने देखते ही देखते कमोपेश सत्तर के करीब तो उनके आदमी वैसे ही मार दिए और बड़े बड़े मारे जिसमें अबू जहाल भी मारा गया और सत्तर उनके चोटी के लोग नामी गिरामी सरदार टाइप के लोग वो गिरफ्तार हो गए अब जब मुशरकिन से पूछा बाद में कि भाई तुम्हें क्या हो गया उन्होंने कहा कि तुमने हमें नहीं मारा तुमने हमें नहीं पकड़ा तुमने हमें गिरफ्तार नहीं किया ये तो कोई और ही मखलूक थी ये तो कोई और ही मखलूक थी जिन्होंने हमें पकड़ लिया और जिन्होंने हमें गिरफ्तार कर लिया जिन्होंने हमें कत्ल किया तो इस तरह से हुआ ये कि अल्लाह पाक ये चाहते थे कि ये मुशरिक और काफिर सोचने पर मजबूर हों कि ये 313 सौ थे हम हजार और हम मुसल्ला कौन सी पीछे इनके ऐसी ताकत थी और फिर इधर मुशर को यह घुमंड भी था कि अब काफिला लेकर के गया है वो पीछे से हमारी मदद को आ सकता है और मुसलमानों को ऐसी भी कोई उम्मीद नहीं थी सवाए अल्लाह के और इसी मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ने सुबह तहज्जुद के वक्त में पूरी रात अल्लाह की बारगाह में आप सईदा रेज रहे रोते रहे और दुआ करते रहे और फरमाते रहे कि ए अल्लाह मेरे पास जो मेरी ताकत थी सरमाया था मेरी फौज थी मेरी जमात थी वो मैंने आपके हुक्म पर मैदान में डाल दी ए अल्लाह अगर आज ये ख़त्म हो गए तो फिर रुए ज़मीन पर तेरा नाम लेने वाला नहीं रहेगा और अल्लाह पाक ने हुजूर अलैहिस्सलाम से ये वादा फरमाया था यह वादा किया था कि हम दो जमातों में से एक जरूर आपके हाथों मगलूब करेंगे आप उन पर फा, फाते बना देंगे फते आता करेंगे और वो दो जमातें क्या थी या तो अबू सुफियान का तिजारती काफिला था और या जी ये मुशरकिन का मुसल लश्कर था तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआ कर रहे थे बार बार आपकी चादर मुबारक नीचे गिर रही थी सयदना सिद्दीक रजी अल्लाह तारन आपने आपकी चादर कंधों पर दुरुस्त करते तो बिल आखिर सैदना सिद्दीक रजी अल्लाह तारन फरमाने लगे या रसोल्ला बस करें अल्लाह आपको रसवा नहीं करेंगे आपने जो मांगा अल्लाह ने कबूल फरमा लिया आपने दुआ पूरी की और दुआ पूरी करके मुस्कराते हुए बाहर निकले आपने इरशाद फरमाया बकर, वो देखो जिबरा इलाम वो मुझे बता रहे हैं वहाँ पर फलां काफ़र मारा जाएगा वहाँ पर फलां काफ़र मारा जाएगा वहाँ पर फलां काफर मारा जाएगा वहां पर फलां का सईय जमुल जमु न दुबुर इनका लश्कर जो है वो पीट फेर कर भाग जाएगा और मुकाबले की ताकत नहीं ला सकेगा तो अल्लाह पाक ने इस मौके पर मुट्ठी भर मुसलमानों को कामयाबियों से हमकिनार किया जब ये कामयाब हो गए और माल गनीमत हाथ आया तो अब चुके ये पहला ही मौका था इससे पहले कभी ऐसा मौका आया नहीं था और जिहाद के तफसीली अहकाम सामने नहीं आए थे अब ये जो सत्तर आदमी इनके पकड़े गए थे इनके साथ क्या करना है इनको छोड़ दें इनको ना छोड़ें इनको ग़ुलाम बना लें हज़रत जब्राई लाल सलात व तस्लीम तशरीफ लाए और आकर के हुजूर से फरमाया कि अल्लाह ताला की तरफ से आपको दोनों बातों का इख्तियार है आप चाहें तो ये जो सत्तर लोग बड़े बड़े मक्का के चौधरी तुम्हारे हाथ गिरफ्तार हो गए इनकी गर्दनें उड़ा दी ताकि इस्लाम की शाम व शौकत और धाक बैठ जाए आइंदा किसी काफिर को सर उठाने की जरूरत ना हो और आप चाहें तो इन्हें पैसे लेकर आजाद कर दी चुनाचे दुन और साथ ही फरमाया कि देखें अगर आजाद करेंगे तो फिर आइंदा साल अगर लड़ाई होगी तो आपके इतने ही लोग शहीद होंगे यह भी बता दिया आप वसल्लम ने सिब्राम अलैहिम अजमईन से मशवरा किया हमें अल्लाह की तरफ से इख्तियार मिला है तो लिहाजा हमें क्या करना चाहिए तो सैयदना सिद्दी के हसत अब्बास भी थे हजूर के चच्चा हस्त अब्बास भी थे इन्हीं में और भी बहुत फरमाने लगे यारसोला सारे अपने ही तो हैं हम पैसे लेकर छोड़ देते हैं पैसों से मुसलमानों की मदद हो जाएगी और ये छूट जाएंगे हो सकता है अल्लाह इनके दिल में इस्लाम की मोहब्बत डाल दे और इस्लाम ले आए और चुनाचे ऐसा हुआ हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला बाद में मुसलमान हुए अबू सुफियान जो है वो बाद में मुसलमान हुआ और भी कई सारे लोग अमर रजी अल्लाह तआला और हजरत साद रजी अल्लाह तआला ये फरमाने लगे यारसूल्ला मेरी राय तो ऐसी नहीं ये जो सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तार की राय थी तमाम सि कराम की यही राय थी और सिबा इक ने फरमाया रसोल्ला अगर आइंदा साल हम शहीद भी हो गए तो कौन सा गम है शहादत तो मोमिन का मतलूब है हम तो शहादत को एजाज समझते हैं शहाद शहीद हो जाएंगे तो कोई बड़ी बात नहीं है तो हजम रजी अल्लाह उतार और हज साद रजी अल्लाह फरमाने लगे यार रसोल्ला हमारी राय तो ये नहीं आपने फरमाया तुम्हारी राय क्या है का यारसोल्ला थुनुदु। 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 थुनु। मेरी राय यह है अली का रिश्तेदार अली के हाथ में दें सिद्दीक अकबर का रिश्तेदार उसके हाथ में दें उमर का रिश्तेदार उमर के हाथ में दें हर एक का रिश्तेदार उसके हाथ में दें वो अपने रिश्तेदार की खुद अपने हाथ से गर्दन उड़ा दें गर्दन उड़ा दे ताकि इस्लाम की एक धाक बैठ जाए आइंदा किसी को जरूरत ना हो खैर फैसला अकबर की राय और मशवरे पर हुआ और सारे सहाबा की यही राय थी जब यह फैसला हो गया तो अल्लाह ने आयतें उतार दी माबीन आखिर माकान अल्लाह ने नबी के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो उम्मत की तालीम के लिए था वरना तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही चाहते थे कि इस्लाम गालिब हो आप तो ये नहीं चाहते थे लेकिन सिहब कराम रिजवान आजमाइन की दिलजोई भी पेश नज़र थी सारे सिहब कराम की राय ये थी तो आप सल्ला जब ये आए उतरी तो आप सल्हम जारो कतार रोने लगे सहबा कराम भी रोने लगे आपने इरशाद फरमाया कि अगर अल्लाह ताला की तरफ से पहले ही मुआफी का ऐलान ना होता तो अल्लाह का आजाब आ चुका था अल्लाह का आजाब आ चुका था और कोई भी ना बचता उम्र के अलावा और हस्साद के अलावा यानी अल्लाह ये चाहते थे कि असल में सिहबा कराम रजवानल आल अजमाइन ये वो जमात थी जिनकी नोक पलक अल्लाह और उसके रसूल बरह रास्त कर रहे थे अल्लाह इन्हें बहुत ऊंचे मकाम पर ले जाना चाहते थे वो ऊंचा मकाम क्या है इन आमनु भी मिसलिमा आमन तुम भी फ़क दे इस मकाम पर ले जाना चाहते थे कि आने वाली नस्ल इंसानी को यह तालीम देना चाहते थे कि यह जमात इतनी मुकदस जमात हो चुकी है कि अब तुम्हारा ईमान इन जैसा होगा तो काबले कबूल होगा वरना काबले कबूल नहीं होगा अब माल के लेने में और माल लेकर आजाद करने में समझने में यह कोई समझ सकता था कि शायद माल इनकी कमजोरी है और अल्लाह यह चाहते थे कि साहबा अज़माइन उनकी सोच और फिकर उनके ख्याल इससे कोसों बुलंद हों किसी के हाशिए ख्याल में भी उनके बारे में ऐसी बात ना जाए लेकिन चूंकि मैंने पहले अर्ज किया कि यह पहला ही मौका था और अल्लाह ताला की तरफ से इख्तियार दिया गया था तो सिबा कर रिजवान अजमाइन ने बजाहिर कोई अल्लाह की नाफरमानी नहीं की कोई गुनाह नहीं किया अल्लाह के दिए हुए इख्तियार को कबूल किया है, लेकिन अल्लाह ये चाहते थे कि सिहाबा करजवानजमाइन आला मैार के ऊपर इख्तियार कर खैर इस मौके पर अब गन के बारे में क्या करना है उसको कैसे तकसीम करना है तो पाक ने जावता बता दिया वाला जितना भी माल गनीमत है इसका पांचवा हिस्सा अल्लाह के लिए उसके रसूल के लिए रसूल सलम के करीबी रिश्तेदारों के लिए यतमा के लिए मसाकिन के लिए और मुसाफरों के लिए और बाकी जो चार हिस्से हैं वो मुजाहिदीन में तकसीम होंगे और अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से ये इख्तियार दिया गया था कि आप माल गनीमत जब सारा जमा होता उस माल गनीमत में से जो चीज़ अपने लिए आप चाहते पसंद करते आपको अल्लाह की तरफ से इख्तियार था कि आप उसको कबूल फरमा लें ले लें और बाकी को तकसीम कर दें इसके अलावा पूरे माल गनीमत में से पांचवा हिस्सा अल्लाह पाक ने अपने लिए यानी अल्लाह के लिए अल्लाह का नाम बतौर बरकत के है रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम के लिए आपके कराबतदारों के लिए मुसाफरों के लिए यतामा के लिए मसाकिन के लिए था क्यों भाई ये ऐसा क्यों इसलिए कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके कराबतदारों पर जक़ात नहीं थी यानी आपके लिए जक़ात का माल नहीं था आपने फरमाया जकत तो लोगों के माल का मैल कुचैल होता है नबी के लिए हम हमारे खानदान के लिए ये मैल कुचैल नहीं है और ना ही सदका आपके लिए था तो अल्लाह ने यह तैयब और अतियब माल आपके लिए रखा चुनाचे आप वसल्लम इस हुमस में से खुद भी अपने अखराज भी अपनी अजवाज के अखराज की भी अपने करीबी रिश्तेदारों के अखराजात भी मुसाफरों और यतामा और मसाकिन की ज़रूरतें भी यहीं से पूरी फरमाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से पूरा इख्तियार दिया गया था कि इस हुमस को जहां चाहें जितना चाहें खर्च करें चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस होमस में से अपने ऊपर भी खर्च करते अपनी आजवाज का सालाना खर्चा भी इसी से पूरा करते और अपने करीबी रिश्तेदार जो महाजरीन थे इस्लाम की मदद करने वाले थे उन उनहिर है आपके करीबी रिश्तेदार जो हैं उनके ऊपर न जक़ात लगती थी न सदका लगता था तो अल्लाह पाक ने उनके लिए ये, ये अतियम माल पसंद फरमाया कि उनके लिए ये है और इसी से आप सल्लाह इस्लाम के लिए हथियार खरीदना सवारियाँ ख़रीदना जिहाद के लिए इस सारी चीज़ें वो इसी से आप वसल्लम पूरा फरमाते थे तो अल्लाह पाक ने इस रुकू में इस चीज़ को बयान किया और अगली आयतों में अल्लाह पाक ने जिहाद के लिए कुछ उसूल बतलाए फरमाया अगर इन चीज़ों को इख्तियार करोगे तो कामयाबी तुम्हारा मुकद्दर होगी क्या इजा तुम जब तुम्हारी काफरों से मुलाकात हो यानी आमना सामना हो तो ऐसे में साबित कदम रहो ना दिखाओ जम जाओ और अल्लाह का जिक्र कसरत से करो अल्लाह के जिक्र की बरकत से अल्लाह तुम्हारे दिलों को मजबूत कर देंगे और फरिश्तों के जरिए से तुम्हारी मदद करेंगे वला तनाजाऊ आपस में छोटी-छोटी बातों पर झगड़ना नहीं फतफशलू इससे तुम्हारे अंदर बुजदली पैद, पैदा हो जाएगी और वतजहाबरी हुकुम तुम्हारा रोब खत्म हो जाएगा और अगली चीज फरमाई वसबिरू मैदान जिहाद जihad में ऊंचनी-छोटी रहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम jihad से पहले सहाबा ए से फरमाया करते फरमाते देखो दुश्मन से मुलाकात और मुकाबले की तमन्ना ना करो यानी यह दुआ ना करो कि हमारा जरूर मुकाबला हो यह दुआ करो से हमें कामयाबियां नसीब फरमा बगैर लड़ाई के हमारा रोप उन पर डाल दे कि वो हमारे मुकाबले के लिए लड़ाई हो हो सकता है खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे हमारे कदम उखड़ जाए हम जख्मों की तकलीफ बर्दाश्त ना कर सके तो आपने इरशाद फरमाया अल्लाह आफियत मांगो और अगर मुकाबला हो जाए तो फिर चटान की तरह डट जाओ जम जाओ और फिर बुजदली ना दिखाओ और फिर तुम्हारे कदम नहीं उखड़ने चाहिए तो फरमाया अगर ये चीजें इख्तियार करोगे तो कामयाबी तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी अल्लाह तला समझने की अमल करने की फरमाए। तोहफे का अल्लाह महमदिन वबारिक वसल रबर तरह अः जो कुछ कहा सुना गया अपनी बार का हमें कबूल फ़रमा कमी कोताहीयों को, को मुआफ़ फरमा आमाल में अखलास पैदा फ़रमा अपने रज़ान से फरमा एल्ला तमाम सिहब करामवान अजमाइन को अपनी शायान शान अजरबदला औरबता फ़रमा ए अल्लाह उनकी क़ब्रों परोड़हाोड़हाा रहमत नाजल फरमा, उन्हें आलागिन में जगह आता फ़रमा कयामत के दिन हुज़ूर अलैहिस्सलाम और साहब कराम के कदमों में हमारा हशर फरमा अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा सुबहान रब करब्ज़त यासीफुन वसलामारसिनद्दुल्ल रबालम या क्या